हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट रॉकी गुप्ता। स्वागत है आपका मेरे चैनल जिसका नाम है टेक्निकल बाय रॉकी। तो आज मैं जो अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं वो है एमआई की तरफ से टीवी, जो कि 14,000 का है। तो ये देखिए, इसका स्टैंड है और ये है इसका रिमोट। ये भी इसका स्टैंड है। ये इसका इंस्ट्रक्शन वगैरह दिया गया है, क्या क्या इसमें एक्सेसरीज है इसमें बताया गया है, देख सकते हैं आप। ये है इसका टीवी, देख सकते हैं एमआई का। जो कि 14,000 के समथिंग है में लिया गया है। इस साइड इसका पोर्ट दिया गया है, जो कि आप बढ़िया से देख सकते हैं। इसमें यूएसबी पोर्ट वगैरह है, एचडीएमआई पोर्ट है। ये देखिए, यहाँ पे लैन केबल लगा सकते हैं आप। तो ये तो खैर टीवी मुझे बहुत ही अच्छा लगा। जैसा कि आप देख रहे हैं 14,000 में पैसा वसूल टीवी है। वाल